अगर आपके घर का भी इन्वर्टर आवाज़ करता है इस तरह से, अगर आपके घर का भी इन्वर्टर आवाज़ बहुत ज़्यादा करता है तो आप छोटा सा बस काम कर लीजिए, उसके बाद आपका इन्वर्टर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो करना क्या है, देखिए, सबसे पहले आपको इन्वर्टर से पीछे से जो प्लग लगा हुआ है उसको निकाल देना है, और जो इन्वर्टर ये चार्जिंग के लिए जो प्लग लगा हुआ रहता है इसको भी यहाँ से निकाल देना है। उसके बाद क्या करना है, इसको जो इन्वर्टर के पीछे लगा हुआ था उसको यहाँ बोर्ड में इस तरह से लगा देना है, जिसके बाद आपका लाइट हो जाएगा। देखिए चालू, लाइट हो गया चालू। और बैटरी को सबसे पहले, इन्वर्टर को सबसे पहले क्या करना, बैटरी से खोल लेना है। वो भी 13 नंबर रेंज से खुलता है। आपके पास रेंज नहीं है तो आप प्लस से भी खोल सकते हैं। 13 नंबर रेंज से ये आराम से खुल जाए। इसमें किसी प्रकार का करंट नहीं आता है, इसको आप आराम से हाथ से छू सकते हैं और खोल सकते हैं। तो इस तरह से आपको दोनों टर्मिनल खोल लेना है। इसको अच्छे तरह से साफ कर लेना। इन्वर्टर में हमेशा धूल जम ही जाता है, कि हमेशा साफ तो होता नहीं ना, इसलिए सबसे पहले इसको ऐसे ब्रश या कपड़े की सहायता से पूरा साफ कर लेना है। उसके बाद इसको खोलना। यहाँ देखिएगा तो दोनों साइड से नट रहता है, ये नट को खोलना। चलिए हम खोलने के बाद आपको दिखाते हैं। ये नट सारा खुल गया है। उसके बाद इसको आराम से इसे ऊपर की ओर उठाएंगे तो ये निकल जाएगा। इसको साइड में रख देंगे उधर। इसके बाद देखेंगे इसमें बहुत सारा धूल हो गया है, इसको झाड़ेंगे। पहले थोड़ा फूंक देते हैं पहले। ये जो इन्वर्टर का आवाज़ है ये फैन के जाम होने की वजह से ये आता है। देखिए पंखा में बहुत धूल जम गई है, दिख नहीं रहा। अभी हम इसको सबसे पहले खोलते हैं। देखिए रिपीट सिस्टम है, इसको अच्छी तरह से खोलेंगे नहीं तो पंखा टूट भी सकता है। हड़बड़ाना नहीं है, आराम से खोलना। चलिए हम खोल के आपको दिखाते हैं इसको। चारों रिपीट खोलने के बाद देखिए ये इस तरह से आराम से खुल जाएगा। देखिए इसमें इतना धूल जम गया ना। सबसे पहले इसको ब्रश की सहायता से इसको साफ करेंगे। देखिए पंखा को हम ब्रश से पूरा साफ कर चुके हैं। ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पर एक स्टिकर लगा हुआ है। इस स्टिकर को उखाड़ने के बाद देखिएगा तो यहाँ एक रबड़ का आपको वाशर दिखेगा। इसको खोलना है कोई नुकीला पतला चीज़ से। ये हम खोल के दिखाते हैं। इसको इस तरह से हटाएंगे, खोलेंगे तो ये आसानी से आ जाएगा बाहर। ये देखिए रबड़ का वाशर यहाँ रहता है, इसको निकाल देना है। और करना क्या, इसमें 2-4 बूंद मोबिल डाल देना है। अगर आपके पास मोबिल नहीं है तो आप नारियल का तेल भी डाल सकते हैं। मेरे पास मोबिल है इसलिए हम मोबिल ज़्यादा नहीं, 2-4 बूंद डालना है। इस तरह से डालने के बाद इस फिर से रबर को लगा देना है, इसको फिर से लगा देना। स्टिकर को अच्छे तरह से चिपका देना है। स्टिकर चिपकाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर ऑयल लीकेज कर जाएगा और फिर से जाम हो जाएगा पंखा। तो चलिए इसको लगाते हैं, उसके बाद फिर आपको दिखाते हैं। अगर फैन खोलने में आपका रिपीट टूट जाता है तो कोई बात नहीं है, आप इस तरह का स्क्रू लगा सकते हैं। वो आसानी से एकदम लग जाता है और अच्छा चलता भी है। इस तरह से चारों स्क्रू लगा देना है। अब 2 भी स्क्रू लगा सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। वैसे मेरे पास 4 था तो मैं 4 लगा दिया। और ये पंखा फिट हो चुका है। अब इसका मैं कवर लगाता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ।
ये इन्वर्टर हमारा अब सेट हो चुका है। ये इन्वर्टर अब मेरा सेट हो चुका है। अब इसको क्या करना है, सबसे पहले इसके माइनस टर्मिनल को बैटरी से जोड़ना है। कोई ज़रूरी नहीं कि आप माइनस से जोड़ें, आप प्लस टर्मिनल को भी प्लस पहले जोड़ सकते हैं। सिर्फ देखना ही इतना है कि माइनस वाला माइनस में और प्लस वाला प्लस में जोड़ना है, तो आपका इन्वर्टर ख़राब हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, ये प्लग जो आप पहले लगाए थे बोर्ड में, इस प्लग को इन्वर्टर के पीछे लगा देना। और ये इन्वर्टर से जो चार्जिंग का प्लग है, इसको यहाँ पे लगा दीजिएगा, चार्जिंग लेने लगेगा। देखिए अब एकदम साउंड नहीं आ रहा और हमारा इन्वर्टर एकदम बिल्कुल ठीक हो चुका है। अब इसको इन्वर्टर के पीछे लगा देना। देखिए ये हमारा इन्वर्टर बिल्कुल ठीक हो चुका है और एकदम साउंड लेस हो चुका है, बिल्कुल भी साउंड नहीं आएगा। चार्जिंग ऑन कर देना है। बहुत लोग क्या करते हैं, चार्जिंग ऑन करना भूल जाते हैं और बाद में बोलते हैं इन्वर्टर चार्ज नहीं हुआ। तो ये ध्यान रखिएगा, इन्वर्टर चार्जिंग ऑन रखना। इस तरह से आप अपना इन्वर्टर घर पे खुद से ठीक कर सकते हैं और आप 500 से लेकर 1000 रुपये तक बचा सकते हैं। ज़रूरी नहीं, अगर आपके पास पैसों की कमी नहीं है तो आप इलेक्ट्रीशियन भी बुला सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन इसका काम अच्छा से कर सके। और हाँ, अनुभवी इलेक्ट्रीशियन ही बुलाए, झोला छाप इलेक्ट्रीशियन को कभी ना बुलाए।